गाइस, वेलकम टू अवर न्यू ब्लॉग। ह्यूमैनिटी ब्लॉग में आपका बहुत सारा स्वागत। और मुझे भी जुकाम लग गया है। यहाँ मैं बना रही हूँ अपने और गोसाई जी के लिए गर्मा गर्म चाय। रात भर नींद नहीं आई जुकाम के हमारे आँख गले में कल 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 ऐसे हो रहा है। ये वाला मौसम बहुत बेकार होता है, पता है। जो बारिश और सर्दी एक साथ आने वाली होती है। चाय बनाएंगे अपने गोसाई जी के लिए, तो यहाँ मैं छानूंगी अभी चाय। रात में 4 बजे उठ के मैंने गर्म पानी पिया जब जाए, तब भी मेरा गला दर्द हो रहा है अभी भी। अब चाय में काली मिर्ची डाल के बनाई है। कान में भी खुजली हो रही है, पता है। यानी कान में क्यों हो रही है खुजली। अच्छे से उबाल लेते हैं। सेवन 7:30 पता नहीं, देख रुक जाओ। 7:32 हो रहे हैं। 7:32 चाय पियो, उठो। सब मौसम में आराम है, मतलब बारिश नहीं, थोड़ा धूप भी नहीं है, मतलब ठीक है। हवा चल रही तो कपड़े सूख जाएंगे करेंगे। मैंने बाहर लगा दी है मशीन। और जुकाम से मेरी खुद की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है, तो मैं जा रही हूँ नहाने। मशीन लगा दी है, नहा लेती हूँ फटाफट से। थोड़ा सा नहा लूँगी ना तो थोड़ा सा जुकाम स्टेबल हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं कपड़े धोने के बाद और नहाने के बाद आपसे। जुकाम से हो गया है बुरा हाल। नाक कितनी लाल हो रही है, देखो साफ कर करके। और इसको देखो, ये अलग लगी हुई है मेरे साथ, मुझे तंग कर रही है। क्या डुग्गा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मेरी तबीयत ठीक नहीं है दुग्गू। मुझे जुकाम हो रहा है, मुझे बुखार हो रहा है दुग्गू। तुझे भी हो जाएगा। पा कहता है मम्मा को, ये तो मम्मा को पा कहता है। चलो कपड़े उठा के लाए, कपड़े धोए थे ना मम्मा ने। फिर दुग्गू की तो आज चीजी मंगाई है मम्मा ने। दुग्गू तो चीजी खाएगा। मम्मा ने तो दुग्गू की चीजी मंगाई है। क्या खाओगे आप? रोल्स खाओगे? मम्मा ने मंगाई है आपके लिए चीजी। खुश खुश। दादू ने भेजा ना चीजी आपके लिए। बोला, दादू ने बोला टुकी के लिए तो चीजू मंगा देना। इधर देखो साहिल। चलो कपड़े उठाने चलते हैं बाहर। पहले चलो, लेट्स गो जॉब। इसको बंद करो, खोल के दिखाओ। खोलो इसे, खोलो। हटो, इसको बंद कर दो। खोल के दिखाओ, ओपन। खोलो इसे, खोलो जल्दी खोलो भाई। आओ। इसको खोल दो, एक्साइटेड। ये क्या है? इसको खोलो, इसमें चीजी है। खोलो, ओपन करो इसको, जल्दी आओ, खोलो इसको। एक टॉय से खेल दो, दो टॉय से खेल रही है। दे दो प्लीज। भग गई, बेड में भग गई। देखो अब बाहर जो कपड़े सूख रहे हैं वो जा रही हूँ मैं उठाने के लिए। बहुत भयंकर हालत हो रही है मेरी पूरी। देखो नाक दिख रही है,
पोंछ पोंछ के नाक लाल हो गई है। और कैसी आवाज आ रही है। दवाई भी ले ली, ये देखा मेडिसिन का डब्बा भी खा चुकी हूँ मैं, फिर भी कोई असर नहीं है क्योंकि बेबी जुकाम आज मतलब कल से मेरे यहाँ दर्द हो रहा था, तो उसका मतलब जुकाम लगने वाला है। तो अभी फ़िलहाल थोड़ा सा दवाई खा के थोड़ा लेटी, नींद तो आई नहीं, बस ये पूरा तौलिया भर दिया है मैंने चाक पोंछ पोंछ के क्योंकि बहुत ज़्यादा हो रहा है। Day 2 गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? होप सो सब बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे। अभी बन रही है चाय, इधर हो रही चाय की तैयारी। और बारिश के बाद इतने दिनों के बाद आज थोड़ा मौसम है साफ, और सबको लगा है घर में जुकाम, मेरे को भी, हेमा को भी, बुखार भी। ठीक है, हम मिलते हैं जरा आपसे चाय छानने के बाद चाय पे। दोस्तों सुबह हमारी हो गई है, जुकाम से बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो रखी है, आवाज़ भी नहीं आ निकल रही है आज। मैंने चाय पी लिया, तो आज गुसाई जी के लंच में गुसाई जी जाएंगे पोहा, तो चलिए फटाफट उनके लिए पोहा बनाते हैं, फिर उसके बाद आप लोगों से मिलूँगी। पर अपने लिए बना रही हूँ उत्तपम, क्योंकि थोड़ा सा बैटर बचा हुआ था, मैंने डोसा बनाया था। और यहाँ मेरी सब्जियाँ ड्रॉप हो गई है, बैक कैमरा से दिखाती हूँ। प्याज, कैप्सिकम, गाजर और टमाटर काटे हैं, तो यहाँ पर हो रहा है मेरा तवा गरम। चलिए फटाफट बनाते हैं। कुछ दिख ऐसा रहा है, ये मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ उत्तपम। सारी मैंने सब्जियाँ इस पर डाल दी हैं, तो बन के हो गया रेडी। और ये मैंने रवा उत्तपम बनाया है, मतलब इसमें मैंने कोई चावल वावल का बैटर यूज़ नहीं करा है, ओनली रवा है ये। तो अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए होगी तो ज़रूर बताना, मैंने मेकिंग तो बता दी है, पर बैटर की रेसिपी मैं बता दूँगी आप लोगों को अगर चाहिए होगा तो मैं सो के उठ गई हूँ, जुकाम अभी वैसे का वैसे ही है, ठीक नहीं हुआ। तो मैंने खाया था उत्तपम, और अब मैं यहाँ पे छिल रही बीन्स आलू बनाऊँगी आज। और दुर्गा को देखो कहाँ है, नीचे सो गई होगी का फटाफट बीन्स। दोस्तों हमने खाना खा लिया था और अब हम जा रहे हैं सोने के लिए, क्योंकि गुसाई जी आए थे बहुत ज़्यादा लेट। तो आपसे मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट व्लॉग में। और व्लॉग को लाइक शेयर सब्सक्राइब करेगा, तबीयत अभी भी वैसी है, खांसी जुकाम बरकरार है। तो इसीलिए थोड़े से व्लॉग लेट आ रहे हैं, और जैसे भी बन रहे हैं प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। बहुत जल्द बहुत मस्त व्लॉग आने वाले हैं, क्योंकि बहुत धमाल होने वाला है, तो व्लॉग्स के लिए तैयार रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।